किसानों को जब भी उसके गाय, बैल, भैंस, बकरियां आदि पालतू जानवर बेचने होते हैं तो उससे इन पालतू जानवरों को उसके आसपास के शहरों में जो भी जानवरों के बाजार होते हैं उन बाजारों तक ले जाना पड़ता है, चलते चलाते, नहीं तो गाड़ियों में डालकर इन जानवरों को बाजारों तक ले जाना पड़ता है। और उन बाजारों में जो एजेंट होते हैं, जो दलाल होते हैं, इन जानवरों को बेचने के लिए दलाली देनी पड़ती है। और अगर ये जानवर नहीं बेचे जाते तो इतनी ही तकलीफ उठाकर इन जानवरों को घर तक वापस ले जाना पड़ता है। और जानवर खरीदने में हो, किसानों को जानवर उनकी खरीदी करने हो तो भी इतनी ही तकलीफ किसानों को उठानी पड़ती है। किसानों की इस तकलीफ को हम मिटाना चाहते हैं। अभी आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाना है, आपका नाम, आपका पता, उसके साथ आपका व्हाट्सएप नंबर और उसके साथ आप कौन से जानवर बेचना चाहते हो उसकी जानकारी और उसी के साथ उसकी कीमत क्या हो सकती है इसकी जानकारी इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके पोस्ट करना है। आपकी ये पोस्ट आपके एरिया के आसपास में जितने भी खरीदार है उन तक हम पहुंचा देंगे। वो आपको कांटेक्ट करेंगे व्हाट्सएप पर, आपके जो जानवर है उनकी फोटो मंगाएंगे, वीडियो मंगाएंगे, आपके साथ उनकी कीमत के बारे में बातचीत करेंगे और दोनों एक दूसरे के साथ बातचीत कर आपके जानवर, आपके जो गाय, भैंस, बैल आदि जानवर आसानी से आप बेच सकते हो। और जिन किसानों को गाय, बैल, भैंस, बकरियां आदि जानवर खरीदना हो उन्हें भी अभी इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाना है, आपका नाम, आपका पता, आपका व्हाट्सएप नंबर और आप कौन से जानवर खरीदना चाहते हो, उसकी कीमत क्या होनी चाहिए, इसकी जानकारी इस वीडियो के नीचे टाइप करके पोस्ट करना है। आपके जरूरत के अनुसार ये जो जानकारी है हम आपके व्हाट्सएप नंबर पर कंटिन्यूअसली भेजते रहेंगे और आपकी चाह के अनुसार कम से कम कीमत में